क्या नमाज की हालत में छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह और छींक के जवाब में यरहमुकल्लाह कह सकते हैं? अस्सलामु अलैकुम। आइए जानते हैं। अगर कोई शख्स नमाज की हालत में अपनी ही छींक पर अल्हम्दुलिल्लाह या अपनी ही छींक के जवाब में यरहमुकल्लाह कहता है तो उससे नमाज नहीं टूटेगी। लेकिन किसी दूसरे शख्स की छींक के जवाब में अगर कोई नमाजी नमाज की हालत में यरहमुकल्लाह कहकर छींक का जवाब दे तो उस सूरत में नमाज टूट जाएगी। इसी तरह जरूरी मसाइल जानने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों अहबाब में शेयर जरूर करें।